फ्रेंड्स वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों काफ़ी यूजर्स के साथ एक प्रॉब्लम आ रही है जब वो किसी को कॉल करते हैं या फिर किसी की कॉल आती है, मतलब आवाज़ डबल आती है। मतलब आवाज़ जैसे आपकी आवाज़ खुद ब खुद आप ही को मोबाइल में सुनाई देगी कॉल करते समय, ठीक है। खुद जैसे आप हेलो बोलते हो तो वहाँ से भी हेलो की आवाज़ दोबारा रिवर्स आती है, ठीक है, रिवर्स बैक आती है आपकी आवाज़। ये दोस्तों क्यों होता है आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इस वीडियो का पूरा सोल्यूशन बताऊंगा आपको। वीडियो को एंड तक देखना। अगर चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से जल्दी चैनल को मेरे को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मोबाइल से रिलेटेड ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी हेल्पफुल, ठीक है। तो दोस्तों जो मैं आपको सेटिंग बताऊंगा, मैं आपको टेम्पररी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा कि आप जल्दी ठीक कर सकते हो, परमानेंट सोल्यूशन बताऊंगा। दोस्तों जो टेम्पररी सोल्यूशन है इसका यही है कि आप कॉल को कट करके दोबारा कॉल करोगे तो फिर ये नहीं आता है, मतलब थोड़ी देर के बाद आएगा जब किसी और को कॉल करोगे। सभी कॉल्स पे नहीं होती ये प्रॉब्लम, किसी कॉल्स पे होती है, ठीक है। आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग को ऑन करना है और जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग्स का, या फिर जहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो ऊपर, ठीक है। और आपको मोबाइल नेटवर्क पे चले जाना है, जहाँ पे आपका ये जो होगा वोल्ट कॉल ये इनेबल होना चाहिए, आपका ये ऑफ नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये आज जिसका ऑफ होता है मतलब HD क्वालिटी में कॉल नहीं होती है अगर ये ऑफ होगा आपके मोबाइल में तो उसके बाद आपको सेकंड वाला ऑप्शन जहाँ पे मिलता है नेटवर्क मोड का, आपको जहाँ पे ऑटो कनेक्ट कई मोबाइल्स में दिखाता है, जहाँ पे ऑटो कनेक्ट नहीं दिखाता है, ओनली 4G दिखाता है, 4G, ठीक है। वहाँ पे सिलेक्ट अगर आपने किया होगा, ऑटो पे नहीं किया होगा। इससे फ़ायदा क्या होता है कि जब आपकी कॉल आपको कॉल आती है, ऑटोमेटिक नेटवर्क अपने हिसाब से मैनेज कर लेता है। अगर आपका नेटवर्क कम है तो वो 2G में हो जाता है, ऑटोमेटिक 2G में हो जाएगा आपका मोबाइल, तो वो 2G में कॉल करवा देता है आपकी, ठीक है, बात हो जाती है। तो दोस्तों इसको आपको हमेशा ऑटो कनेक्ट पे ही रखना है, ठीक है। आपके मोबाइल में अगर 4G वाला ऑप्शन होगा तो उसको 4G से हटा दें, 4G 3G 2G और ऑटो कनेक्ट इस पर सेलेक्ट करना। मेरे मोबाइल में नहीं है, ओनली 4G वाला आपके मोबाइल में हो सकता है, आप चेक कर लेना, ठीक है। उसके बाद जो सेटिंग आ जाती है वो बताता हूँ मैं आपको। दोस्तों एक और बात का ध्यान रखें, जब आप किसी को कॉल करें, आपको लगता है कि मैंने लंबे समय तक बात करनी है या फिर 10 मिनट 15 मिनट तक बात करनी है, हो सके तो अपने मोबाइल का डेटा ऑफ करके बात करें, क्योंकि हो सकता है आप कहीं ऐसे एरिया में रहते हो जहाँ पे थोड़ा नेटवर्क स्लो हो, गाँव में रहते हो, या फिर तो वहाँ पे अगर आप अपने मोबाइल का डेटा को ऑफ करके कॉल करते हो तो उससे फ़ायदा क्या होता है कि जितने भी आपका नेटवर्क होगा वो सारा का सारा नेटवर्क आपकी कॉल पे लगेगा, ठीक है। वो नेटवर्क मतलब आपका डेटा नहीं वेस्ट करेगा उसको। तो ये आप ध्यान रखिए कि कॉल करते वक्त आप अपने डेटा को ऑफ रखें, ठीक है। दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ये देख लेना है कि ज़्यादातर स्पीकर पे, मतलब जब आप कॉल करते हो किसी को तो स्पीकर पे रख के कॉल करते हो, उस वजह से भी हो सकता है। और एक बात और चेक कर लें कि आपका उस वक्त यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा होता है कि डबल आवाज़ बैक आती है, ये इसकी वजह से भी होता है अगर आपका ब्लूटूथ ऑन है तो, ठीक है। तो दोस्तों ये मेन बातें आप ध्यान में रखें, इससे आपको प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन है तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो, नीचे लिंक दिया गया ID का। थैंक यू।